दोस्तों, यदि आपको सूखी खांसी है, इसमें कफ सूख गया है, नाक, गला, ईयर पैसेज और लंग्स मतलब छाती काफ़ी अधिक सूखा हुआ महसूस होता है, सांस लेने में काफ़ी अधिक जोर लगाना पड़ता है, तो इन सारे सिम्टम्स में अगर स्पॉन्जिया यूज किया जाए तो सूखी खांसी बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगी। इसी तरह की वीडियो के लिए मेरे चैनल पर जाएं और वहां देखें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।